हाँ भैया आराम से भैया ऊपर टकरा रहा है। हाँ अरे भैया आराम से। शराब देती हूँ तेरी माँ मर जाएगी। अगर आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। आ गया नया फ्रिज। अब तो इसमें रोज बर्फ जमाऊंगा। हाँ आई, देखो बोला ना कचरा मत कर। भाभी जी ये दूध की तपेली आपके फ्रिज में रख दोगे? हाँ ठीक है। हाँ अरे ये बोतल तेरी फ्रिज में रख देना, ठंडी हो जाएगी। हाँ ला दे। भाभी जी ये फ्रिज में पानी की बोतल रख दो। ये सब्जी फ्रिज में रख देना। मिठाई का डब्बा फ्रिज में रख दो। ये अंगूर, ये कोल्ड ड्रिंक फ्रिज में रख दो। भैया ये आइसक्रीम फ्रिज में रख दो। अब कौन है यार? वो फ्रिज में से दूध की तपेली दे दो। हाँ लाई, ये लो। रुको मम्मी मैं देखता हूँ। वो फ्रिज में से पानी की बोतल चाहिए थी। हाँ लाया, ये लो।